क्या आपको मालूम है कि स्पाइडर्स यानी कि मकड़ी की आंखें कितनी होती हैं? उसकी आंखें मतलब ज़्यादातर मकड़ियों की आंखें 8 होती हैं, मतलब 8 आइज़ होती हैं। बट कुछ के पास आंखें ही नहीं होती हैं और कुछ होती हैं जिनमें 12 आंखें होती हैं। और ऐसी मकड़ियाँ जिनमें आंखें नहीं होती हैं या फिर 12 आंखें होती हैं वो रेयरली होती हैं। मोस्टली आपको देखने को मिलेंगी जिनमें 8 आंखें होती हैं। और अमेज़न रेन फॉरेस्ट में जो बर्ड ईटिंग स्पाइडर्स हैं वो पंछियों को खा खा के डिनर प्लेट जितने बड़े हो सकते हैं। मतलब ऐसे भी स्पाइडर्स हैं जो बर्ड्स को खाते हैं और खा के खुद डिनर प्लेट जितने बड़े हो जाते हैं।